अभी बस वाला साहब पूरा आदमी ड्राइवर बुलाओ इधर। उन लोगों को सभी को बोला भी नहीं जाना, मैसेज आ गया। बात बताएंगे। और दूसरी बात जो ओवरटाइम के हवाले से बात कर दिया कि ये 2025 लगा हुआ है, 2025 से पहले पूरा हिसाब वो क्लियर कर देंगे। 2 महीने का ओवरटाइम आ गया, अभी आ गया इंशाल्लाह अगले हफ्ते में 10 दिन में दूसरे 2 महीने का भी जो बाकी आ जाएगा। उसके बाद महीने का ओवरटाइम आएगा। नसीब कर दीजिए, अरबाब ने खुद बोला यहाँ। और इस तरह आज छुट्टी का हो रहा है। कोई भी आदमी